Hi guys. Hi everyone. So today हम यहाँ पर आए हैं at Elevas. And जब भी हम गोवा आते हैं we usually stay at South Goa Resorts. But इस बार मम्मा पापा ने बोला let's try something different. So हम दो तीन you know professionally managed companies देख रहे थे which offer villa rentals. तो उसमें Elevas really stood out. बहुत अच्छा लगा और चलो आज आराध्या आपको टूर देगी हमारे विला का. चलो सो दिस इज या दिस इज अ गेटेड कम्युनिटी है पूरी. सो यहाँ पर आप आएंगे तो बहुत सारे विलाज हैं एंड ये पूरे गेटेड कम्युनिटी में है. This is the main gate. This is our house. Now the music licensing reimagined. So this is the entry. It's very well put up, बहुत अच्छा कर रखा है. हाँ यहाँ पर यहाँ का color scheme बहुत प्यारा है and this is like a guest pantry for the staff. ये मेरा रूम है. Yes, very beautiful, very cute types. It's really cute. It's really nice. Artlist IO. Cozy bed. And then there's the attached washroom. Yes. So यहाँ पर एक अच्छी बात ये है कि हर रूम में उसका अलग एक वॉशरूम है. So that's really nice. और इसकी वाइब बहुत ही अच्छी है. So, और ये है यहाँ पर एंट्री करने की थोड़ी ही बात. यहाँ पर है एक पाउडर रूम. राइट. रियली नाइस. एंड आराध्या वॉज द मोस्ट एक्साइटेड अबाउट द पाउडर रूम बिकॉज इट लुक्स सो ब्यूटिफुल. इतना प्यारा लग रहा है. द कलर्स आर वेरी गुड. या ये किचन है एंड गुड. Not a balcony, this is like... The backyard. Yeah. So, idhar hai hamara swimming pool. And it's really fun. Humne jab iska experience kiya tha, like, I was so happy. Haan, yahan pe... Pool is very clean. Yes. And humne starting mein dekha tha, jo entry hai, wo yahan se connect ho jati hai. And yahan par aap gate close kar sakte ho, open rakh sakte ho, whatever you want. This is probably the one of the best parts about the backyard. बहुत ही प्यारा सा झूला है. Actually. Just for your view, यहाँ पर एक शावर है. I'll show you exactly how big this backyard is. It's huge. And the pool is also a good size of it, मतलब हाँ. आज मैं और आराध्या अंदर गए थे. इतनी ठंड लगी ना सुबह सुबह. गोवा में भी ठंड. गोवा में भी ठंड है. और बताओ. चलो let's go back in. Yeah. हाँ जी. देयर्स थ्री रूम्स. दिस इज वन हियर देन देयर्स वन देयर और यहाँ पर भी एक है. हाँ तो पहले हम ये रूम देख लेते हैं, एक्सप्लोर कर लेते हैं. ये रूम
This is really nice big bed, and then you have the cupboard, the TV, the sofa, and idhar se you can actually access the balcony we saw niche se, and you can say hi to your neighbors. And the pool is right here. Yes, hum wahan niche se aaye the abhi. Don't think of jumping. Aradhya, not everyone's like you. Okay, let's leave it. Yeah. So. And these two rooms, the master bedroom and this room, are actually connected. ये balcony उनको connect करती है. And let's go back inside. We'll show them the other दूसरा room and then the master bedroom. हाँ, यहाँ पर आपको decor बहुत अच्छा मिलेगा. You will really like what you see. आपकी आँखों के लिए ये massage हो जाएगी. और ये दूसरा रूम है. एंड जस्ट सो यू गाइज नो, आई हैड अ होल्ड. गाइज, मैं हूँ 5'10". देख रहे हो कितना बड़ा रूम है. 5'10" का हूँ. इट्स रियली बिग. एंड द बिग द बेटर. द बिगर द बेटर. या. यस. सो दिस इज योर बेड. एंड probably reuse, मतलब recycle probably. Shells, beautiful shells. हाँ, and then again there's the bathroom इस तरफ. Really nice. They have really good space. The bathrooms are also very big. And we have a terrace upstairs. First, let's look at the master bedroom. Yeah, we'll look at the master bedroom. Okay, so just so you know. So you will find ऐसे extenders, network connect extenders पूरी property में. So whenever you want Wi-Fi, जब भी आपको Wi-Fi चाहिए, जहाँ भी चाहिए आपको मिल जाएगा. And this is the master bedroom. बहुत बड़ा है. It's really nice. It's very big. It's great. Yes. And बस. The main part is this cozy, cozy, big bed. हाँ, beds बहुत बड़े हैं. Really happy with the bed. And thoda sa abhi we just came in, so thoda sa abhi bhi unpacking chal raha hai. This is the bathroom. The bathrooms are quite big. Again, oh, mama chup gayi wapas. okay now upstairs aur uchai pe there's a ऊंचाई पे और ऊपर ऊपर एक्चुअली आपको एक वॉशिंग मशीन मिल जाती है, ताकि आप अपने कपड़े धो के सुखा भी लो. और सेफ्टी लॉक. सो दिस, ओ वाओ, रियली ब्यूटिफुल. आपको पूरा व्यू मिलता है प्रॉपर, प्यारा सा. रूफ, जाओ चढ़ जाओ. फिर आपके एसी यूनिट से यहाँ पर, एंड आपको कपड़े सुखाने वाला भी यू नो ऐसे ही दे दिया गया है. एंड ये दूसरी साइड ऑफ द विला है, यू नो दूसरे लोगों. हाँ, दिस इज दूसरे लोगों की विला. सो चलो, लेट्स गो बैक डाउन. सो गाइस, अब हम आपको अपना एक्सपीरियंस बताएंगे. सो माय एक्सपीरियंस वाज कि इधर के जो लोग हैं बहुत प्यारे हैं. एंड ऑल्सो, मतलब ऐसा नहीं लगता है कि हम कहीं गए हैं, जैसे कोई ट्रिप पे गए. ऐसा लगता है वी आर एट होम, मतलब घर पे है एकदम. देन इट्स वेरी नाइस, मतलब बड़ा भी है एंड आई लाइक इट.
मेरा भी एक्चुअली सेम ही है. लाइक आई फील कि यहाँ के लोग बहुत ही अंडरस्टैंडिंग है. हाँ. और वो जेन्युइनिटी, मतलब जेन्युइनिटी नहीं बोलूँगा, आई वुड से कि वो प्रेम भाव से एकदम आपको रखते हैं. आपको हाँ. लगता है कि आप घर पे ही हो. और हाँ, मेरे को बहुत अच्छी लगी. और आपको बेस्ट पार्ट क्या लगा विला का? स्विमिंग पूल, रूम, सब कुछ बेस्ट ही था. स्पेशली आपका रूम इतना क्यूट है. एलेवास इज मतलब बहुत ही बेस्ट जगह है अगर आपको यहाँ कहीं विला में रुकना है. इट्स सो गुड, बहुत अच्छा है. एंड जो छोटी छोटी चीजें होती है ना, लाइक आप रूम में आए हो, आपका पानी खत्म हो गया, तो बाय द टाइम आप जाके आओगे आपका पानी ऑलरेडी वहां पर होगा. इट्स द स्मॉल थिंग्स, जो छोटी छोटी चीजें मैटर करती है ना, यहाँ पर बहुत अच्छे से यू नो दे हैव टेकन केयर ऑफ इट. वो बहुत अच्छे से रखते हैं आपको. एंड यहाँ का खाना, ओह माय गॉड, जो कुक करते हैं, मतलब इतना अच्छा खाना है. मतलब बेटर देन एनीथिंग. हाँ, बहुत अच्छा खाना होता है. और सच्ची में इधर के लोग बहुत वार्म हार्टेड हैं. हाँ. सो अब हम आपको थोड़ी सी बात बताते हैं. हमारे है ना सीक्रेट. हाँ. सो हमारे जो नाना नानी हैं, वो एक्चुअली यहाँ पर आने वाले हैं. और उनको नहीं पता है कि हम यहाँ हैं. सरप्राइज है. हाँ. तो उनको नहीं पता है कि हम यहाँ पर हैं. एंड वो आने वाले हैं. सो हम आपको रिएक्शन भी दिखाएंगे उनका, बिकॉज वो लोग गोवा आ रहे थे. फैमिली वो लोग गोवा आ रहे थे, तो हमने सोचा कि हम यहाँ पर ऑलरेडी होंगे, छुप जाएंगे और उनको सरप्राइज देंगे. तो उनको तो लग रहा है हम दिल्ली में, उनको लग रहा है हम दोनों स्कूल में हैं अभी. एंड उन्होंने मम्मा पापा को कॉल भी करा था कि फ्लाइट कौन सी, फ्लाइट किस टाइम पे है वगैरह वगैरह. तो उनको भी कुछ आइडिया नहीं है कि क्या हो रहा है. सो उनको ये भी नहीं पता है कि मम्मा पापा गोवा.